सब्सक्राइब करिए विमेन कॉर्नर यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाइए। सर्दी के मौसम में आपका बच्चा बहुत आसानी से बीमार हो जाता है। सर्दी का मौसम दस्तक दे रहा है। इस मौसम में बच्चों को स्वास्थ्य संबंधी कई परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। ऐसे कई कारण या तरीके हैं जिससे हम बच्चों की इम्यूनिटी बढ़ा सकते हैं। इसको बढ़ाने के लिए विटामिन डी की महत्वपूर्ण भूमिका होती है। बच्चे को थोड़ा सा जल्दी उठाएं और 15-20 मिनट तक सूरज की किरणों को शरीर पर पड़ने दीजिए। इससे आपको विटामिन डी मिल जाएगा। नींद, जो आपके बच्चे के स्वास्थ्य के लिए अहम भूमिका अदा करती है, 8 से 9 घंटे की नींद हर हाल में जरूरी है। बच्चे को ठंड के मौसम में च्यवनप्राश भी खिलाएं। इससे भी उनकी रोगों से लड़ने की क्षमता बढ़ती है। तुलसी, लहसुन, अदरक जैसी चीजें बच्चे की इम्यूनिटी को बढ़ाने का काम करती हैं और यह शरीर को संक्रमण से लड़ने की प्रतिरोधक शक्ति प्रदान करती हैं। नियमित योगा करने से भी आपका बच्चा स्वस्थ रहेगा और साथ ही जो पोषक तत्व आपके बच्चे ले रहे हैं वे तमाम कोशिकाओं तक पहुंचते हैं। बाहर का खाना, हाथों को ना धोना भी बीमार होने का कारण बन सकते हैं। बाहर लाखों कीटाणु आपके बच्चे पर आक्रमण करने के लिए तैयार रहते हैं, इसलिए सावधानी में ही बचाव है। अपने प्रश्नों को कमेंट बॉक्स में लिखिए ताकि हम आपको इनका जवाब दे सके। साथ ही यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। हमसे जुड़े रहने के लिए शुक्रिया।